हेलो दोस्तों, न्यू व्लॉग में आपका स्वागत है। तो आज हम जा रहे हैं सिस्सू से लेह की तरफ और अभी हैं हम सिस्सू हेलीपैड के ग्राउंड में। रात को कैंपिंग की थी, पिछली वीडियो में आपने देखा होगा, बहुत अच्छा रहा एक्सपीरियंस। और अभी बजे हैं 7:30 और हमें निकलना है अभी जस्ट यहाँ से लेह की तरफ। दारचा में 9 से 11 की टाइमिंग है। डेट है 17 जून 2023। अभी निकलेंगे हम उसके आगे। दारचा से आगे फिर हमारा प्लान है कि हम लंच और ब्रेकफास्ट को इकट्ठा करके उसके बाद सीधे पांग से आगे पीछे थोड़ा थोड़ा जहाँ भी देखेंगे, जहाँ हमें 5 बज गए हमने गाड़ी रोक देनी है वहाँ पे। गाड़ी में आपको पता है सब कुछ ऑलरेडी है, तो हमें ज़्यादा टेंशन की ज़रूरत नहीं है। पानी 25-30 लीटर एक गाड़ी में पानी होता है, दूसरी गाड़ी में 10-15 लीटर पानी होता है। खाने पीना, राशन पानी सब कुछ हमारे पास है। तो चलिए हमारे साथ एक बहुत ही अच्छे न्यू व्लॉग में, बहुत मज़े आने वाले हैं। नज़ारे, अभी धूप आ चुकी है, टेम्परेचर बहुत मस्त हो रखा है। अभी मैंने जैकेट भी बाहर की उतार दी है और आगे जाके तो ठंडा होगा ही होगा, तो नेचुरल सी बात है। तो चलिए ओशन सचिन ओवरलैंडर के साथ आपको लेके चलते हैं लेह के टूर पर। और ये टूर जो है वो एक तरह से मेरी लाइफ का एक वन ऑफ द बेस्ट टूर होने वाला है। नज़ारे कितने सुंदर है, सनराइज हो रहा है अभी, ये देखो। ये सिस्सू जो हेल्पैड है उसके बिल्कुल साथ में, यहाँ पे देखो वॉशरूम वगैरह भी हैं। अभी देखते हैं यहाँ पे पानी वगैरह आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर पानी वगैरह आ रहा होगा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अभी यहीं से फ्रेश होकर हम निकल जाएंगे। 7 बजे के आसपास यहाँ से निकलने का टारगेट है अपना। सारे इतना गंदा है कि क्या बताऊँ मैं आपको, बहुत ज़्यादा गंदा है। तो ऐसी चीज़ नहीं करनी चाहिए। साफ़ सफाई रखेंगे तो साफ़ सफाई मिलेगी। बहुत ज़्यादा गंदा है, मैं दिखा नहीं सकता वीडियो में। गाड़ियाँ देखो पूरी पार्क हुई हैं। तो रूफटॉप टेंट लगा है ये। अब इसका भी हम देखेंगे रिव्यू कैसे हैं। सबसे पहले पानी करते हैं गरम, वो काम है सबसे पहले। ओशन, गुड मॉर्निंग। भाई लोग अभी सो रहे हैं, उनको भी 10 मिनट में उठा दूंगा मैं। हाँ, तो भाई लोग सुबह हो चुकी है अभी। और भाई कैसा रहा एक्सपीरियंस टेंट में आपका? मस्त मजा आ गया सोने में, ऐसा लग रहा है बिल्कुल घर में सो रहे हो। ऐसा लग रहा है? हाँ, बिल्कुल गद्दा देखो ना, पूरी बढ़िया गद्दा है। बिल्कुल, ये देखो, मजा आ गया। आपको बताऊं, मेरे को तो सही में घर वाली फीलिंग आ रही थी क्योंकि इसमें गद्दा वद्दा प्रॉपर है। हाँ। तो मतलब ना टेंशन नहीं होती। अच्छा, नीचे जो ग्राउंड पे लगाते हैं ना उसमें थोड़ी सी दिक्कत होती है। उसमें हमें शीट जरूर लगानी पड़ती है नीचे, नहीं तो पत्थर लोगों को चुभते हैं। लगता है कैंपिंग करना बहुत आसान है, पर लगा के देखो बड़ा चैलेंजिंग है। इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं है, पर हाँ मजा बड़ा आता है। मजा camping बहुत करने आता है, में। बिल्कुल। और जब तक चैलेंजिंग ना हो तो मजा कैसा। वही तो, चैलेंजिंग के लिए तो ये लाइफ चूज किया हम लोगों ने। तो अभी पानी वगैरह गर्म हो रहा है और देखो बैक एंड पे क्या चल रहा है, देखो। ये होता है बैक एंड। ये लोगों को लगता है इजी है, इतना इजी नहीं है। ये सेटअप सारा अपना यहाँ पे हो चुका है। भाई लोग का आपको पूरा चैनल ये होगा, KPL एक्सप्लोर एंड द ट्रिप हैकर। ये भाई हैकिंग कर लेते हैं, रात को भी उन्होंने हैक कर लिया था। और अपना चैनल है ये ओशन सचिन ओवरलैंडर। सेटअप दोनों गाड़ियों का मस्त लग रहा है, एक टेंट के साथ और एक बाकी सेटअप के साथ। तो भाई लोग का सेटअप हो चुका है ऑलमोस्ट क्लोज। तो भाई हो रहा है आराम से। हाँ, सही है, सही है। और यहाँ पे हम पानी गर्म कर रहे हैं। पानी गर्म करेंगे, हाथ मुँह धोएंगे, ब्रश वगैरह करेंगे और सीधे 7 बजे एग्जैक्टली यहाँ से निकलने का प्लान है। वो देखो पीछे बैकग्राउंड में सारी क्लीनिंग सफाई हो गई है। नज़ारे यहाँ पे बहुत अच्छे हैं। स्नो कैप्ड माउंटेन, सनराइज़ हो रहा है, यहाँ से सनराइज़ होगा अल्टीमेट। मैं सोच रहा था पहले कि सनराइज़ की वीडियो बनाऊं, बट 7 बजे निकलना है, सनराइज़ थोड़ा लेट होगा। ये देखो हर कुछ नज़ारे हैं, बहुत मस्त। बिल्कुल सिस्सू वाटरफॉल भी सामने है, ये देखो, ये है सिस्सू वाटरफॉल।
दोस्तों प्लान मेरा यही बन रहा है कि हमारी दोनों गाड़ियां साथ में जाएंगी और हम चलेंगे यहाँ से दारचा होते हुए, बालाचा पास होते हुए, पांग होते हुए ले जाएंगे, फिर ले को सेंटर बना के बाकी जगह घूमेंगे। क्योंकि दो गाड़ियों का ऐसा होता है कि कभी कोई छोटी बड़ी दिक्कत हो जाए तो दूसरी गाड़ी सपोर्ट कर देती है। कल बिलासपुर में वो कीचड़ में गाड़ी फंस गई थी तो काफ़ी मेहनत के बाद गाड़ी निकली। अगर दूसरी गाड़ी होती तो टो चेन लगा के बहुत ईजिली निकल जाना था। तो चलिए दोस्तों इस सेटअप को पूरा रैपअप करते हैं। ओशन सोई है, उसको सोने देते हैं, इसको अभी रैपअप करेंगे और 15 मिनट में हम यहाँ से। अभी सो रही है, उसको भी उठाते हैं। यहाँ से गिरेगी तो नहीं? बच गई। ओशन गुड मॉर्निंग, कैसी आई नींद? अच्छी आई? ओशन को मैंने पूरा पैक किया हुआ, देखो 1 कंबल 2 कंबल। ठंड लग रही है, गर्मी लग रही है? सच बताना, गर्मी लग रही है? एकदम से बाहर नहीं निकलना है, आपका यही पोजीशन है, आपने 2 घंटे अभी यहीं सोना है। कपिल भाई ने मस्त कोल्ड कॉफी बना दी है। देखो ये इंस्टेंट वाली है। हाँ इंस्टेंट वाली। इसको शेक करो, बना लो। चेक करो और बना लो। बिल्कुल चीनी यूज करते हैं हम, खांड यूज करते हैं। हाँ सही है, बहुत बढ़िया। टेस्ट कैसा है? हाँ सही आ रहा है, बहुत मस्त है, बहुत मस्त है। तो चलो भाई अपनी कोल्ड कॉफी पीते हैं, यहाँ से निकलो फटाफट। तो दोस्तों चलते हैं यहाँ से। अब कपिल भाई की गाड़ी जा रही है आगे, वो देखो गाड़ी आ रही है आगे। तो अभी चलते हैं और जल्दी से पहुंचते हैं, खींच के रखेंगे गाड़ी। अब 1.5 घंटे में पहुंचाना है हमने वहां पे। तो दोस्तों ये है ब्यूटी रोड की, आप देखो कितना मस्त लग रहा है आगे। तो आगे कपिल भाई की गाड़ी जा रही है और यहाँ पे नज़ारे देख के लगता है कब जैसे ऐसे एरिया में पहुंचे हम। सिस्सू से थोड़ा आगे जाके यहाँ पे लास्ट SBI का ATM है, तो कुछ से किसी ने कैश वगैरह लेना यहाँ से ले सकता है। आज तो बंद है, तो मैं तो कैश ऑलरेडी लेके चल रहा हूँ। बाकी ये देखो सामने माउंटेन्स, ये पीछे ये देखेंगे आप जो शॉप है, यहाँ पे जो चीज़ें हमें मनाली में नहीं मिली, टेट्रा पैक्स दूध के जो 200-200 ग्राम के होते हैं, ml के होते हैं, वो यहाँ पे मिल गए। तो अभी चल रहे हैं, अभी इसका भी टेस्टिंग हो रही है, इसकी भी टेस्टिंग देखते हैं सक्सेस होती है या नहीं। दोस्तों अभी पहुँचे हैं तांडी में लास्ट पेट्रोल पंप है, उसके बाद जाके कहीं सरचू में मिलेगा। सरचू में भी मैं पता करता हूँ। सर अगला पेट्रोल पंप कितने दूर है यहाँ से? सरचू? अच्छा 7 किलोमीटर। ठीक है। हाँ डीजल है, डीजल फुल करना है। 4000 का डीजल तांडी से डलवा लिया है, तो आई थिंक अब 700 किलोमीटर रेंज हो गया, काफ़ी होगा। यह है तांडी ब्रिज। अब यहाँ से जाएंगे हम केलोंग 7-8 किलोमीटर होगा। एक और पंप है 7-8 किलोमीटर के बाद, उसके बाद जाके कारू में है, सरचू में नहीं है। तो अभी हम पानी भर रहे हैं। वाह, तो हम पानी भर रहे हैं। ये है तांडी पुल से आगे, तांडी पुल से लगभग आधा किलोमीटर आगे यहाँ पे हम नेचुरल वाटर ले सकते हैं। तो अभी पूरा भर रहे हैं हम, ताकि हमें आगे कैंपिंग के लिए कोई दिक्कत ना आए। ये जो पीछे रोड है देखो, ये ऊपर उदयपुर के लिए जाता है, हमने नीचे जाना है। उदयपुर टेम्पल है, नहीं टेम्पल है वहाँ पर। तो अभी भरेंगे यहाँ से हम पानी बहुत ज़रूरी है, पानी के बिना ज़िंदगी नहीं है। पानी भर के चलते हैं अभी। चलें भाई फिर? चलें, चलो। ओशन गाड़ी में बैठी है, अभी 9:30 हो गए हैं। तो अभी देखते हैं कि अब इसके फुट वगैरह वॉश करवा दिए हैं, ताकि अब इसको शूज़ पहना सकें। मुझे ठंड तो नहीं लग रही? हाँ गर्मी लग रही है, अभी तो एसी चला के रखा हुआ है इसने। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों केलोंग से लगभग 5 किलोमीटर आगे हम पहुंच चुके हैं। अभी नज़ारे देखो, लोकेशन देख के मन कर रहा है यार यहीं पे कैंपिंग कर लें। तो ये देखो क्या नज़ारे हैं। सबसे अच्छी बात है मौसम बहुत अच्छा है और टेम्परेचर बहुत अच्छा है। ओशन कैसा लग रहा है मौसम? हो रहे हैं मज़े पूरे, अरे मज़े। सबसे अच्छी बात है मौसम बहुत अच्छा है, मौसम अच्छा है इस करके इसको ठंड भी नहीं लग रही। ये देखो गाड़ी यहाँ पर, मनाली से हम 125 किलोमीटर आ गए। ये स्तिंगड़ी 4 किलोमीटर है यहाँ से पीछे की तरफ। और हमारे भाई साहब वो मुझे लगता है थोड़ा पीछे रह गए हैं। अच्छी सी लोकेशन पे फोटोशूट के बाद निकल रहे हैं दारचा की तरफ। दारचा यहाँ से 22 किलोमीटर ऑलमोस्ट। अब देखो व्यू इतना मस्त है कि क्या बताएं। ओशन कर रही है पूरे मज़े यहाँ पर। ये देखो हर कुछ वीडियो आ रही है यहाँ पे, बहुत मस्त। ये देखो इतना क्लियर स्काई आपको लद्दाख के रोड पे ही मिल सकता है। दोस्तों हम पहुँचेंगे दारचा भी देखने में तो लग रहा है कि खुला है, क्योंकि कोई गाड़ी कोई जाम कुछ नहीं है यहाँ पर। कपिल भाई की गाड़ी जा रही है आगे। ये है दारचा पुल। हाँ दारचा पुल है ये, इसको क्रॉस कर रहे हैं। मौसम आज औसम है। औसम इसलिए है क्योंकि बिल्कुल अच्छी वाली धूप चल रही है।
अभी यहाँ पे हमारी एंट्री होगी, कितने लोग जा रहे हैं ये पूछा जाएगा और दैट्स ऑल। ये बोलेंगे जाओ जियो अपनी ज़िंदगी। दोस्तों सामने क्या नज़ारे हैं, ऐसे नज़ारों के लिए तो, और भगवान करे ऐसा ही मौसम रहे तो और मज़े रहेंगे। अब हम ऑलमोस्ट हमारा नंबर आने वाला है। यहाँ पे हमारे 5 से 10 मिनट लगेंगे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि जो ट्रैफिक होगा आई थिंक सुबह सुबह वो निकल गया होगा। अभी तो बस लास्ट मिनट्स वाले लोग हैं। यहाँ पे आप लंच वगैरह कर सकते हैं, ब्रेकफास्ट लंच डिनर, बट आगे बहुत ज़्यादा आपको ऐसे कोई खाने पीने के पॉइंट्स नहीं मिलेंगे। जिंग जिंग बार आएगा, वहाँ पे भी 1-2 शॉप्स हो सकती हैं, देखते हैं आगे अभी चल के। तो अभी बहुत अच्छा है, बहुत सही है। वो है पोस्ट, ठीक है, वहाँ पे उस पोस्ट पे जो एंट्री हो रही है। तो दोस्तों यहाँ पे एंट्री होती है, ये देखो यहाँ पे एंट्री होगी। गाड़ी है, कितने बंदे हैं, तो यहाँ पे एंट्री करवा दी कपिल भाई ने, रोहित भाई की एंट्री। अभी करेंगे हम लंच ब्रेकफास्ट ये एक तरह से इकट्ठा ही करेंगे अभी एक ही बारी में। उसकी क्या खाएगी, मोमो वही खाएगी और क्या खाएगी। ये देखो नज़ारे देखो, आसमान देखो, आसमान देख के तो दिल खुश हो गया है। यहाँ भी मुर्गा चाहिए हो, वाइन चाहिए हो। गाड़ी कर दिया पार्क यहाँ पे। तो भाई लोग चलें, करें ब्रेकफास्ट लंच। हाँ खाते हैं कुछ। हिमालयन फूड कॉर्नर चलते हैं यहाँ पर। भाई की गाड़ी उधर किया है हमने, राजमा चावल हाफ प्लेट किया हमने, मैंने और रोशन ने और भाई और दूसरे भाई, दोनों भाइयों ने। तो अभी हम टेस्ट करते हैं इसको, गर्मा गर्म तो है, टेस्ट देखते हैं कि नमक मिर्च है कि नहीं। ठीक है चलेगा। ये आ गए हैं परोठे। भाई परोठे क्या कॉस्ट दिया है, कितने का दिया? 50 रुपये। ठीक है, ये तो ठीक है, सही है। ये 150 रुपये का, ये थोड़ा महंगा है। तो आज हम पहुँच चुके हैं दारचा से आगे 2 टर्न आते हैं। हम जा रहे हैं लेह लद्दाख। ये जाता है रोड आपका जांस्कर वैली के लिए, ठीक है, और दूसरा रोड वहाँ पे ये जाता है लेह लद्दाख के लिए। तो अगर आपने यहाँ से ले जाना है तो आपको शिंकुला पास से होके पदम होके जाना पड़ेगा। शिंकुला यहाँ से 39 किलोमीटर है, पदम यहाँ से 143 किलोमीटर है। और शिंकुला से आई थिंक जो गॉन्बो रंजन जो एक सेक्रेड माउंटेन है वो 20-25 किलोमीटर होगा। पहले मेरा प्लान वहाँ से था, ये रोड थोड़ा ख़राब है, इस करके मैंने प्लान चेंज करके हम यहाँ से जा रहे हैं। फिर ट्राई करेंगे बीच से कहीं से वहाँ पे जाने का। तो यहाँ से हम निकलेंगे, अभी निकलेंगे हम ले के लिए। सरचू है यहाँ से लगभग आप लगा के चलिए 77 किलोमीटर होगा। तो चलिए चलते हैं। जो उड़ीसा से केदारनाथ टू लद्दाख जा रहे हैं, सुनील कुमार तांती। नमस्ते जो भी मुझे देख रहे हैं, कैसे हैं? तो दोस्तों ये देखो, विल पावर चाहिए कुछ भी करने के लिए। अभी जो ट्रक को जाने देते हैं, विल पावर चाहिए कुछ भी करने के लिए। हाँ तो जी, आप बिल्कुल। कब चले थे? मैं घर से अप्रैल 5 को निकला था। लगभग मेरे को हो रहा है 2 महीना 11 दिन, 2 महीना 11 दिन हो गया है। क्योंकि हम गए थे केदारनाथ, बद्रीनाथ, अच्छा कसोल, मणिकरण गए थे, माता नैना देवी जी का दर्शन करे, बिजली महादेव गए थे। अच्छा, सब पूरी घूमते जगह हुए पे। आ रहे हैं। अच्छा, आपके YouTube चैनल भी है? हाँ जी, सुनील कुमार तांती। सही है, बहुत सही है। देखो आप जैसे लोगों से इंस्पिरेशन मिलती है लोगों को, क्योंकि कुछ लोग तो गाड़ियों में भी नहीं जा पाते और आप लोग जो है वो साइकिल पे जा रहे हैं। कितने लोग हैं आप? वैसे मैं उड़ीसा से अकेला हूँ। अच्छा। और 2 भैया है जो यूपी से, अच्छा और एक है जो राजस्थान। अच्छा, बहुत सही है, बहुत अच्छा है। तो अभी और कितने दिन का है आपका? ले पहुँचते मुझे लगता है कि 8 दिन लग जाएंगे। 8 दिन और लग जाएंगे। ठीक है, तो टेंट वगैरह सब कुछ लेके चले साथ में? स्लीपिंग बैग है। अच्छा। खाना बनाने के लिए खाना वगैरह। अच्छा, सब कुछ लेके चलते हैं, बहुत अच्छा है। देखो हम गाड़ी में सब कुछ भर के जा रहे हैं, आप एक साइकिल के ऊपर लेके जा रहे हैं, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ज़्यादा। तो दोस्तों आपने देखा, ये थे सुनील भाई। तो अभी दारचा में हम, ये दारचा पुल है नीचे, अभी जस्ट एंट्री मिली है यहाँ से। अभी तो आने दे रहे हैं 11 बजे के बाद भी, वो देखो वो पोस्ट है, 11 बजे के बाद भी आने दे रहे हैं। मैंने पूछा था, एक मैम थे उधर, वो हाँ। बोल रहे थे कि 3 बजे तक छोड़ते हैं, फिर देन उसके बाद में। अच्छा, आज 3 बजे से छोड़ रहे हैं? हाँ, अगर आप आते हैं यहाँ पर रुक जाते हैं तो डॉर्मेटरी भी है, 300 अच्छा, रुपया पर डे के हिसाब से आप रह सकते हो उधर। ठीक है, ठीक अगर है, आपके पास टेंट है तो फिर टेंट भी लगा सकते हैं। टेंट भी लगा तो सकते कोशिश कीजिए कि 3 बजे से पहले आ जाएंगे तो आप बस कर देंगे। हैं। सही है, सही से, बहुत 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 थैंक यू हम भाई खाली आपका। रुके थे इधर ही। अच्छा, यहाँ रुके थे? ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए, अगर आगे कहीं मिलते हैं तो देखते हैं, लेह लद्दाख में मिलते हैं। ओके, बहुत बहुत थैंक यू आप। ताल हम पहुँच चुके हैं, दीपक ताल। अभी तो पूरा ये देखो, पूरा का पूरा ये अभी सही है। पहले जम जाता था बीच में, लास्ट टाइम हम आए तो बर्फ़ थी काफ़ी यहाँ पर, अब बर्फ़ नहीं है।
एक महीने में इतना चेंज हो गया है। दीपक ताल में आपको ढाबे वगैरह मिल जाएंगे। एक दो ढाबे यहाँ पे हैं, एक यहाँ पे है और छोटे फूड वैन्स भी वहाँ पे लग गई हैं। तो यहाँ पे अभी सीज़न है तो इस करके आपको खाने की ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। टूरिस्ट यहाँ पे बहुत आते हैं। अभी दीपक ताल, आगे सूरज ताल। मेरा मन है कि हम वहाँ पे जाके कैंपिंग करें। यहाँ पे सही है। ओशन कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। अभी मेडिसिन खाई तो क्या हुआ? मेडिसिन का टेस्ट गंदा आया। तो आपको मैंने कैसे बताया कैसे दवाई खानी है, आपको खाई कैसे आप? इसने ओशन ने दवाई को मुंह में ही घोल लिया तो उसकी वजह से इसका टेस्ट हो गया बहुत ज़्यादा ख़राब। अभी है हम लगभग मुझे लगता है 11-12 हज़ार के फीट पे होंगे। तो 11-12 हज़ार पे ऑक्सीजन की धीरे धीरे कमी होना शुरू हो जाती है। तो अपने साथ दवाइयाँ और ऑक्सीजन किट जरूर साथ में लेके आए। ओशन को मैंने पहले ऑलरेडी एडवांस में दवाई दे दी है ताकि जो है इसको सांस लेने में ज़्यादा दिक्कत ना आए। जब हम पिछली बार गए थे चंद्रताल में 15,500 फीट के ऊपर इसको थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई थी। तो वो गलती हमने इस बार नहीं करनी है। ये देखो दोस्तों, ऐसा रोड है तो टायर भी बचा के चलना है। वैसे पहले से काफ़ी सुधर चुका है। यहाँ पे आराम से पहले गियर पे चलते रहो, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। आगे देखो, अगर स्विफ्ट जा रही है तो आपको समझिए आ गया होगा कि सब गाड़ियाँ आराम से जा सकती हैं, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाला काम। देखें कभी ऐसे पहाड़ ना एडिटिंग लग रही है। एडिटिंग लग रही है। ये भगवान ने एडिटिंग की है। ये देखो कैसे पहाड़ है और नीचे का लैंडस्केप देखो, ऊपर बर्फ और नीचे मिट्टी पत्थर क्या क्या। यार उन्होंने इतना अच्छा काम किया है कि रोड्स बहुत अच्छे हैं। कोई भी रोड्स ले लो आप, यहाँ तक ऑलमोस्ट 90% रोड सही है और आगे भी वो दिन ब दिन अच्छा और होता जा रहा है। पहली बार जब मैं आया था तब तो उस लेवल तो उस टाइप का नहीं। देख लो 12 लार्चला के दोनों साइड अभी तक बर्फ है, फिर भी काफी हद तक पिघल चुकी है। हाँ आया मजा और करना है ना ले मैं ठीक हूँ। ले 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 निकाल बर्फ निकाल, खा ले भी उसको। ना ठीक है। तो ओशन को शौक है बहुत ज्यादा बर्फ का, ठंड भी बहुत ज्यादा लगती है इसको। तो दोस्तों बालाचावा पास के थोड़ा नीचे हैं हम। बहुत अच्छा यहाँ पे व्यू है, बहुत अच्छा है। गाड़ी है यहाँ पर, थोड़े से हम फोटोज़ वगैरह यहाँ पे ले रहे हैं। कुछ ड्रोन शॉट्स यहाँ पे लिए, कुछ और आगे जाके लेंगे। मौसम बहुत औसम हो रहा है। रोहित भाई मौसम कैसा हो रहा है आज? मस्त हो रहा है। टी शर्ट में ये भाई साहब, टी शर्ट में गाड़ी पे अचार लिखा हुआ। तो ये देखो नज़ारे यार, ऐसे नज़ारे कहाँ मिलेंगे? ये तो पैसे देके नहीं मिलते नज़ारे, आपको तो हम फ्री में दिखा रहे हैं। तो जल्दी जल्दी ओशन सचिन ओवरलैंडर को सब्सक्राइब करो और भाई का KPL एक्सप्लोर, हाँ राइट, एंड भाटिया व्लॉग्स एंड हैकर्स को। अब कौन सा हैकर है मैं लिख दूंगा, दैट ट्रिप हैकर। हाँ दोनों को जम के सब्सक्राइब करो। ओशन के हो गया मजे। बोल रहे ग्लव्स दे दो, इस पे हाथ गर्म करना, इस पे हाथ गर्म कर। कितने गर्म है ये हो नहीं रहे। ऐसे नज़ारे कहाँ नहीं मिलेंगे, कहीं नहीं मिलेंगे। तो बिल्कुल टॉप पे पहुंचने वाले हम। ये देखो बालाचावा पास, बस इस यहाँ जाके ऊपर है, थोड़ा सा ऊपर रह गया है। गाड़ी हमने फंसाई है। आजा ओशन चलते हैं अब। ओशन कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। ऑक्सीजन की कमी तो नहीं हो रही? मैंने वैसे ओशन को दे दिया है ORS एंड साथ में एक दवाई दे दी है। बहुत बड़ा खड्डा था, बहुत बड़ा खड्डा। वीडियो बनाना आसान नहीं होता, गड्ढे में भी जाना पड़ता है वीडियो बनाने के लिए। तो इतना एफर्ट्स आपके लिए कर रहे हैं तो लाइक शेयर तो बनता है, सब्सक्राइब करना बनता है, इंस्टा पे फॉलो करना बनता है। और बहुत ज़्यादा जो है सुंदर है, मतलब वर्ड्स में मैं बयान कर ही नहीं सकता यार। जितना मर्जी बोल लो, ये तो जितना मैं अपनी आंखों से देख रहा हूँ उतना शायद ये कैमरे हमारे जस्टिफाई ना कर सके। गाड़ियां यहाँ पे बंद भी हो जाती हैं। देखो स्कॉर्पियन को कर रहे हैं यहाँ पे, धूप लगाई जा रही है। दोस्तों ये है सूरज ताल।
यहाँ पे अभी तक भी जो है सूरज ताल पूरी तरह से जमा हुआ है। सामने देखो लोग काफी मस्ती कर रहे हैं। मैंने भी मस्ती करनी है। रुको, बीमार होना है बच्चे, बीमार होंगे। अब इसको सूरज ताल क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पे सूरज ऊपर है सिर पे, इसलिए सूरज ताल कहते हैं। बाकी आप लोगों को ज्यादा पता है, मुझे नहीं पता इसके बारे में। ये सूरज की तरह होगा तभी सूरज ताल इसको कहते हैं। बहुत अच्छा है, भाई कर रहे हैं शूटिंग यहाँ पे। थोड़ी सी पूरी जमी है अभी तक ये। हाँ, क्योंकि अभी तक बालाचा पास पे अभी तक बर्फबारी हो रही है, पिछले कुछ टाइम तक बर्फबारी हो रही है। तो सूरज ताल को करते हैं अलविदा। अभी जाएंगे हम बारालाचला पास। और वो देखो सामने पत्थर कैसे गिरते हैं, दिखाता हूँ आपको। ये BRO के वर्कर लगे हुए हैं और ऊपर पहाड़ी से पत्थर गिर रहे हैं। ये बड़ी सेफ्टी से चलना होता है। देखो, ये देखो, एक लाइक तो BRO के लिए बनता है। दिन रात मेहनत करके वो इतने खतरनाक काम करते हैं। अब भी कुछ बाइक वाले हैं जो जल्दी मचा रहे हैं, और उनको रुक जाना चाहिए कि ऊपर से पत्थर आ रहे हैं। और ऊपर से 1 किलो का पत्थर 100 किलो के बराबर होता है। क्वेश्चन दर्द नहीं लग रहा? पत्थर गिर रहे हैं ऊपर से, नहीं लग रहा? थोड़ा सा भी लगा? अरे बड़े ब्रेव हो। अब सांस में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही कि नहीं हो रही? अब तक ठीक है। ज़्यादा भागना नहीं है, ज़्यादा भाग और नहीं करनी है, सिप पानी पीते रहना है। और दवाई मैंने आपको दे दी है पहले ही। ये देखो, ये ऊपर से पत्थर आ रहे थे, बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक। एक छोटा सा पत्थर बहुत खतरनाक कर सकता है। पूरी गाड़ी को डेंट डाल सकता है, बंदे को डेंट डाल सकता है। गाड़ी को डल जाए कोई दिक्कत, रिपेयर हो जाएगा। लोगों को डेंट डले वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होता है। अभी जैसे जैसे हम ऊपर जाते जा रहे हैं, थोड़ा लग रहा है कि हाँ, सांस में हल्की गिरावट, जैसे सांस फूल रहा है हल्का। ऑक्सीजन में गिरावट है तो हल्का लगता है। इसका सबसे सही एक ही तरीका है, कुछ ना करें, ज़्यादा हेक्टिक वाला काम ना करें, सिर्फ और सिर्फ पानी पीते जाएं और भाग दौड़ ना करें। बालाचा पास ये है 4850 मीटर पे। तो यहाँ पे मंदिर है, जय हो भोलेनाथ। यहाँ पार्किंग की जगह नहीं है। अभी देखते हैं कि कुछ पार्क करते हैं, फिर आते हैं यहाँ पे। तो BRO ने बहुत अच्छा काम किया है, सीरियसली। तो BRO के लिए ओशन हिप हिप हुर्रे। ये देखो, यहाँ भी लोग काफ़ी मज़े कर रहे हैं। ये है जो आपने बहुत फोटोज़ में देखा होगा, बारालाचला पास। पार्क कर दिया वहाँ पर। ये देखो बारालाचला पास, यहाँ पे फुल बर्फ़ है, फुल ऑन बर्फ़ है, फुल ऑन। अब यहाँ पे जाम भी बहुत लगता है, उधर से भी गाड़ियाँ छोड़ेंगे। और यहाँ पे सिंगल वे है अभी जाने के लिए, बहुत ज़्यादा अच्छे वाला रोड नहीं है। तो BRO अच्छे से काम कर रहा है यहाँ पे। अगर BRO है तभी ये रोड ढंग से ओपन होते हैं और मेंटेन होते हैं। BRO ना हो तो कुछ नहीं है। दोस्तों ये देखो, ये है बारालाचला पास। तो अभी यहाँ पे मंदिर बन चुका है, पहले मंदिर नहीं था यहाँ पे। अभी मैंने पिछली बार ऑब्जर्व नहीं किया, आज 4 साल पहले, कि मंदिर था यहाँ पे, नहीं था। वो वाला वहाँ पे तो जरूर मैंने देखा है, वहाँ पे फोटोज़ भी लिया हमने, पर यहाँ पे नहीं लिया। आई थिंक नहीं होगा। ये देखो, ये है मंदिर। हाँ जी भाई, कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया लग रहा है। सांस वगैरह की कोई दिक्कत नहीं है? हल्की सी हुई थी मैंने, वो कोई बात नहीं, इतना चलता है, थोड़ा बहुत तो चलता है। जय हो माता रानी, जय हो भोलेनाथ। ऐसे ही आगे की यात्रा भी करवाते रहना। जय हो। काफी मजा आ रहा है इस ट्रिप में। हाँ, अभी हम बिल्कुल आराम से चल रहे हैं, कोई जल्दी नहीं है। खींच के नहीं ले जा। हाँ, वहाँ तक लिए, दारचा तक खींचा हमने, उसके बाद हम बिल्कुल स्लो। और भगवान ने बहुत अच्छी तरह से हमारा साथ भी दिया है, क्योंकि वेदर आज इतना अच्छा है कि इससे अच्छा आई थिंक हो नहीं सकता। इससे अच्छा सिर्फ स्नोफॉल का वेदर होता है। ये देखो, जय हो भोलेनाथ, जय हो। ये है भोलेनाथ जी का टेम्पल। जय हो भोलेनाथ। दोस्तों चिप्स का हालत देखो क्या रखी है। इतना मोटा हो गया। ये मोटा, एक तो फट भी गया। हाँ, ये फट गया। जितने आप हाइट पे जाते जाओगे ऑक्सीजन लेवल कम होता जाएगा और ये मोटे होते जाएंगे। इंसान मोटे नहीं होते, पर ये जरूर मोटे हो जाते हैं। चलो, इनका मटर कैसे करूँगा? इसको जल्दी फिनिश करो, ताकि बार फट के ये हमारी गाड़ी को गंदा ना करें। तो दोस्तों भी खराब रोड है, ये देखो, यहाँ पे गाड़ियाँ चढ़ जाती हैं, फिर भी चढ़ जाएंगी, इतना ज़्यादा खराब भी नहीं है। पर यह है कि एक एक करके चढ़ानी पड़ती है। पहले गियर पे आराम से चढ़ाते रहो। अब पागल नाला भी आगे थोड़ी देर में आने वाला है, देखते हैं वहाँ से क्या किया है।
दोस्तों पहले यहाँ पे बहुत ही कच्चा और पथरीला रोड होता था आज से 3 साल पहले। अब तो बढ़िया हो गया। बढ़िया मीन्स कि ठीक है, गाड़ी चलाने लायक है। पहले तो पत्थर और पानी होते थे, सिर्फ पत्थर और पानी। अभी आगे जो मेन पागल लाना है वो देखना पड़ेगा कि कितना वो गहरा है। बड़ी गाड़ी तो चलो निकल जाएगी। मारुति की जो हमारे साथ स्विफ्ट है उसके लिए थोड़ी सी दिक्कतें हो सकती हैं। तो दोस्तों बालाचला के बाद देखो लैंडस्केप बिल्कुल चेंज हो जाता है। बिल्कुल यहाँ पे आपको जो मिल रहा है, क्या मिल रहा है, बिल्कुल मिट्टी मिट्टी, कोई पेड़ नहीं है, कोई कुछ नहीं है, और बर्फ भी नहीं है। बर्फ पहाड़ों पे है बस। हाँ, ओशन को थोड़ा ऑक्सीजन का लग रहा था कि थोड़ा सा ऐसे कह रही थी कि लग रहा है कि कमी होगी, बट इसको मैंने ऑक्सीजन के 2 पंप दे दिए तो अभी ठीक है। ठीक है ओशन अभी यार। हाँ वो तो प्रिकॉशनरी दिए। वैसे बोल रही थी नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं है, पर जब लाए उनका यूज़ तो करना ही है। हेलो, एक इसको दे दो, एक आप रख लो। आजा बच्चे आजा। क्या नाम है आपका? रोशनी। अच्छा, दोनों को मिल गया। ओके बाय। यहाँ पे जो गाड़ी है ये नहीं चल रही है, इसको बार बार पीछे कर रहे हैं, फिर मोशन में लेके जा रहे हैं। ये डेंजरस पुल है, नए बने अभी सारे। ये है सरचू से थोड़ा सा पीछे। पागल नाला जो था वो तो अभी बंद हो चुका है, अब ये चढ़ नहीं पा रहे हैं। चलो हम तो निकलते हैं भाई। इतना शोर शराबा। ये निकल गया ये तो निकल गया। आगे से गाड़ी आती थी ना इस करके, अभी निकल गया ये भी। तो दोस्तों अभी पहुंच चुके हैं हम गाटा लूप्स। बहुत ज़्यादा तेज हवा चल रही है। ये है 21 हेयर पिन बैंड्स। अब चढ़ाई चढ़ेंगे हम, 21 बैंड ऐसे आएंगे। ये है गाटा लूप्स। अभी हमने बहुत ऊपर जाना है, बहुत ऊपर बहुत ज़्यादा। वहाँ पे 21 हेयर पिन बैंड्स हैं। नीचे से ऊपर घूम के अभी और जाना भी हमें ऑलमोस्ट 10 और जाने हैं। वो देखो गाड़ियाँ ऊपर आ रही हैं, ये देखो यहाँ से। ये देखो दोस्तों, ये देखो एक पहाड़ी पे छाँव, दूसरी पे धूप और ऊपर आसमान, सब कुछ एक ही साथ में। और कितना सुंदर लग रहा है, बिल्कुल यूनिक है ये, बिल्कुल यूनिक। आप देखोगे कि ये पहाड़ी अलग ही इसका लैंडस्केप है, अलग ही इसका टेक्सचर है, बिल्कुल ही अलग। ये देखो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है ये। इनको हम अपनी आंखों से देखने का मज़ा होता है, कैमरा जस्टिफाई नहीं कर सकता। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं नकीला पास। ये देखो 15,547 फीट पे है ये। अभी बहुत तेज हवा चल रही है बाहर, तो मैं ओशन का रिस्क नहीं ले सकता, इसको ठंड ना लग जाए, इस करके अंदर से आपको फ़ोटो लेके दे रहा हूँ। तो आज हमारे यहाँ प्लान है कि हम जहाँ भी हमें ऐसा कोई सूटेबल प्लेस मिल जाएगा कि एटलीस्ट एक साइड से विंड रुके, तो फिर वहाँ पे हम कैंपिंग करेंगे। दूसरी गाड़ी आगे निकल चुकी है, मैं और ओशन आहिस्ता आराम से पीछे चले हैं। ओशन कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है, पर ठंड भी लग रही है। हाँ ठंड लग रही है, क्योंकि यहाँ पे क्या है पासिस का, एकदम से कभी ठंड हो रही है, कभी गर्मी लग रही है, कभी इसको गर्मी लग जाती है, कभी इसको ठंड लग जाती है। मैं इसको ज़्यादा बाहर निकाल ही नहीं रहा ताकि इसको ज़्यादा कोई दिक्कत परेशानी ना आए। इस व्यू की बात कर रहा था मैं, जो देखो धूप भी है, छाँव भी है, बादल भी है, आसमान भी है, बर्फ भी है सीरियसली, और छोटे छोटे बुशेस, पेड़ तो कह नहीं सकते, बुशेस ये भी है। तो ये ऐसे नज़ारे सिर्फ लद्दाख में मिल सकते हैं, और मैंने ऐसे नज़ारे कहीं नहीं देखे हैं। यहाँ देखें, कुछ देख लो यहाँ अगर कैंपिंग करना चाहो तो। हाँ तो कैंपिंग वहीं करके फ़ायदा है जहाँ पे हवा ज़्यादा ना हो। यहाँ तो मुझे लगता नहीं हवा ज्यादा होगी। हाँ ये बेटर है कि हम थोड़े डाउन में उतरे। ये डाउन, सबसे डाउन यही है, अब इसके बाद फिर डाउन नहीं है, चढ़ाई है। उसके बाद तो पांग आएगा, वो हाइट ज्यादा है, 15,500 फीट। हाँ तो यहीं देख लेते हैं। जैसे ट्रक्स भी होते हैं, ट्रक्स के बीच में भी हम रोक सकते हैं। ठीक है, आओ देखते हैं एक दिन। हम
पहुंच गए हैं अभी रात को 8 बजे यहाँ पे। 16,616 फीट है। तो इसके बाद हम निकलेंगे सीधे नीचे, देखते हैं कहाँ तक हम जा सकते हैं। अभी ओशन तो अंदर है, इसको मैं लेके नहीं जाऊँगा बाहर, ठीक है। ओशन देख लिया ये, वैसे पासेस देख लिए। तो दोस्तों अभी हम पहुँच चुके हैं ला चुंगला पास। हवा बहुत तेज़ चल रही है, रात के 8 बज रहे हैं, फिर भी अभी पूरा अंधेरा नहीं हुआ है। ये देखो गाड़ी अपनी यहाँ पर है और हवा बहुत तेज चल रही है। ये है ला चुंगला पास, 16,616 पे। जय हो शौर्य चक्र RCC, जय हो भगवान जी। और ये देखो यहाँ पे आप 16,616, बहुत ही। और ओशन को थोड़ा सा ऑक्सीजन का लेवल लग रहा है कम है, तो उसको मैं दे रहा हूँ। ऑक्सीजन का, ये ऑक्सीजन होती है, इसको मैं दे रहा हूँ। और ये ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है वैसे, बट चलो अपनी तो प्रिकॉशन लेने चाहिए। ओशन देखो कैसे देते हैं, मैंने कैसे बताया है। नाक से छोड़ो, हाँ ऐसे करो, अंदर करो, हाँ वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। तो ये है भाई लोग की गाड़ी वहाँ पर है। अभी लगभग हम थोड़ी देर बाद 1-1.5 घंटा और ड्राइव करने के बाद रुक जाएंगे। ये देखो बहुत तेज़ हवा चल रही है, बहुत ज़्यादा तेज़। देखो कुछ पहाड़ियों के ऊपर ना अलग ही लाइट है, अलग ही लाइट है। मैं दिखाता हूँ कुछ पहाड़ियों के ऊपर अलग लाइट क्यों है। ये देखो इन पहाड़ियों के ऊपर अलग ही लाइट है। ये वाली देखो अलग लाइट है, क्या हो भोलेनाथ की, ये भोलेनाथ की लाइट है और किसी की नहीं है। तो चलिए दोस्तों बहुत हवा हो रही है, चलते हैं अभी अपने डेस्टिनेशन की तरफ।